हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखलाने जा रहा हूँ टेस्ट मेंटोर पे। मैंने एक और टाइपिंग टेस्ट अटेम्प्ट किया था जो कि है टाइपिंग टेस्ट नंबर 19। देख सकते हैं आप यहाँ पर। तो 10 मिनट का ये टेस्ट था। तो 10 मिनट में से जो मैंने टाइम लिया था वो था 8 मिनट 4 सेकेंड। टोटल की स्ट्रोक, टोटल टाइप की स्ट्रोक आप देख सकते हैं। इसमें मेरा एरर 0 रहा है, 0% एरर। और जो स्पीड आई है, नेट स्पीड, वो है 49.31। एक्यूरेसी 100% है। और जो इस नंबर, इस स्पीड पर मार्क्स मिलेंगे वो हैं आपके 35। तो अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट जेसीए की और टाइपिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इस सॉफ्टवेयर से, यानी कि टेस्ट मेंटोर जो वेबसाइट है, यहाँ से आप कर सकते हैं। मुझे पर्सनली ये काफ़ी सूटेबल लग रही है इस एग्ज़ाम की प्रैक्टिस के लिए। So thank you so much.